हेलो दोस्तों, तो स्वागत है आपका मेडिसिन इन्फॉर्मेशन में। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे अस्ताकाइन डीएक्स सिरप के बारे में। यदि आपको भी सूखी खांसी है, नाक से पानी आ रहे हैं, छींके आ रही है और एलर्जी के लक्षण है या फिर गले में खराश वगैरह हैं, तो ऐसी स्थिति में आप इस सिरप का यूज़ कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा सिरप है और बेहतरीन इसका फ़ायदा मिलता है। 110 रुपये का रहता है, इजीली 100 रुपये में कौन सी मेडिकल में आराम से मिल जाता है। मैनकाइंड कंपनी का बनाया रहता है। इसमें डेक्सामेथासोन और क्लोरोफेन रहता है जो एलर्जी वाले लक्षणों से राहत देता है। थैंक यू।